हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज मैं ये लाया हूँ, ये है जियो का फ़ोन। इस पे जियो के बहुत सारे फ़ोन आएंगे, तो मैं आपको बताऊँगा कि ये जियो का फ़ोन एक्चुअली में इसकी जो बॉक्स की पैकिंग है वो चेंज कर दी गई है। पहले रेड में आती थी, अब ये कि देखते हैं जियो ने कुछ दिया है कि नहीं न्यू फीचर। और आप सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये हैगा जियो के मोबाइल हैंगे ये, जिसमें देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके की पैकिंग कर दी गई है जियो के मोबाइल की। अब ब्लू डब्बे में आने लगा है, ब्लू बॉक्स में। जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ इस पर क्या क्या फ़ीचर इस पर लिखा हुआ हैगा। मैं आपको फोकस करके थोड़ा दिखा देता हूँ। HD वॉइस कॉल दिया हुआ है, 2.5 इंचज़ का QVGA TFT डिस्प्ले है, 2 मेगापिक्सल का VGA कैमरा है, वाईफाई कनेक्टिविटी है, इंग्लिश लैंग्वेज, 128 GB मेमोरी सपोर्टेड है, 512 MB रैम है, 4 GB इंटरनल है और 2000 mAh की बैटरी है, 4G है, नेट कनेक्टिविटी। और जियो के ये जो ऐप दिए हैं जियो वॉच 4000 चैनल वगैरह, पेमेंट वो सब दिया हुआ है, मैनेज योर अकाउंट वगैरह। तो चलिए हम अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये जियो का न्यू मोबाइल जो आया हुआ है न्यू बॉक्स पैकिंग में, देखते हैं कि वही फ़ोन है या कुछ अलग से दिया हुआ है इसमें। तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए मेरे चैनल को। मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे मेरी। जो भी मैं डालूँ आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा उसके लिए। तो चलिए मैं इसको फटाफट ओपन कर लेता हूँ और देखते हैंगे। तो ये है जियो का फ़ोन, आप कोई एक और देख लीजिए। 512 MB रैम है और 4 GB इंटरनल दिया और माइक्रो SD सपोर्ट है, 128 GB, काफ़ी अच्छा है। वॉइस असिस्टेंस भी दिया हुआ है। तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। इसके साथ आता हैगा, इस पे दिया हुआ 1 हैंडसेट, 1 अडाप्टर, 1 बैटरी, 1 OSK, वारंटी कार्ड, जियो सिम वगैरह आती है। तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो हम इसको ओपन कर लेंगे अब और देखते हैं कि जियो फ़ोन कैसा है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जियो का फ़ोन जो न्यू लुक में आया है। अभी पहले वाला थोड़ी राउंड शेप में था, कर्व शेप में था पीछे से, लेकिन ये जो चेंज हो चुका है अब देख लीजिए आप लोग। ये पहले का कैमरे में शायद गोल आता था, अब देखिए। तो ये फ़ोन ही पूरा मॉडल ही चेंज है, तो काफ़ी बढ़िया हैगा। तो इसको हम रखते हैं साइड में और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। बॉक्स पे हमको मिलता है सिर्फ एक चार्जर और एक हेडफोन, बस वो सॉरी बैटरी। और चार्जर की देखते हैंगे, चार्जर दिया हुआ है 2 एम्पियर का चार्जर है, तो आपकी चार्जिंग फास्ट होगी, होता ही 2 एम्पियर फास्ट। तो चलिए हम इसको साइड में रखते हैं और हम बैटरी लगा के चेक करते हैं। तो चलिए हम इसको अभी साइड में रख देते हैं और हम इसको बैक कवर ढक्कन इसका ओपन करके इस पर बैटरी लगाते हैं और देखते हैं कि ये जियो फ़ोन कैसा है। तो कुछ इस तरह का रहेगा ढक्कन खुलने के बाद। आपका एक सिम का स्लॉट रहेगा और एक मेमोरी कार्ड का स्लॉट रहेगा, बस सिंगल सिम फ़ोन हैगा ये। और एक मेमोरी कार्ड दिया हुआ है ऑप्शन, जिस पे आप 128 GB स्पेंड कर सकते हैं, एक्सटर्नल कार्ड लगा सकते हैं, माइक्रो SD। तो चलिए मैं इसको बैटरी लगा लेता हूँ। बैटरी की भी थोड़ी दिखा देता हूँ। ये इस पे बैटरी दी गई हुई है, मैं फोकस करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे
ये 2000 mAh का बैटरी दिया हुआ है। तो चलिए मैं इसकी बैटरी लगा लेता हूँ। बैटरी का कुछ इस ऐसी दिखती हुई है। तो चलिए मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। ये लाइव डिजिटल ठीक है। फ़ोन इतना ख़ास भी नहीं है, लेकिन लुक चेंज है पहले से। फिर भी इतने कम 1400-1500 में क्या चाहिए। 1400-1500 में मोबाइल इस रेंज के हिसाब से काफ़ी बहुत बढ़िया फ़ोन है। 4G मोबाइल है, 128 GB सपोर्टेबल है, फ्रंट बैक दोनों कैमरा दिया हुआ है। इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट क्या करेंगे अपनी कम बजट में। और वीडियो कॉलिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जैसा कि इसके बॉक्स में लिखा हुआ है HD वॉइस कॉल एंड वीडियो कॉल। ये देखिए दोस्तों, जब तक ये ऑन हो रहा है अब इसका बॉक्स के स्पेसिफिकेशन देख लीजिए एक बार और क्या क्या दिया हुआ है। चलिए हम बॉक्स साइड में रख देते हैं। तो चलिए ऑन हो चुका है मोबाइल। तो हम इसको फटाफट सेटिंग्स की कर देते हैंगे। एक्सेप्ट। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, फ़ोन ऑन हो चुका है। तो अब हम इसका और वो फंक्शन देख लेते। तो फ्रेंड्स फंक्शन भी इन्होंने चेंज कर दिया है पूरा, पहले से काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा है फ़ोन। सेटिंग्स पे देख लेते हैं। सेटिंग्स भी कुछ हद तक वैसी दी गई हुई है। तो इस पे देख लेते हैं डिस्प्ले वगैरह, टाइम, लैंग्वेज इनपुट, सिम लॉक वगैरह दिया हुआ है। डिवाइस इन्फॉर्मेशन में देख लेते हैं। तो मॉडल रहेगा LF2403N, जैसा आप देख पा रहे होंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सॉफ्टवेयर वर्ज़न दिया है 2.0। तो चलिए मैं इसको बैक कर देता हूँ और इसका कैमरा टेस्ट कर लेते हैं हम। तो चलिए मैं इसका कैमरा टेस्ट कर लेता हूँ। तो हैं हम। तो फ्रेंड्स कैमरा देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया दिया हुआ है। मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा कैमरा है इसका। बैक कैमरा भी बहुत मस्त, जिसको बोल सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स अच्छा है फ़ोन, परचेज़ कर सकते हैं आप। 2000 mAh का बैटरी है। फ्रंट कैमरा भी अच्छा काफ़ी दिया हुआ है, अच्छा। और बैक साइड का देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का लुक रहेगा। आपको मिल जाता है यहाँ चार्जिंग 3.5 mm का जैक है। और इसका वॉल्यूम वगैरह भी देख लीजिए आप, कितना हैगा वॉल्यूम वगैरह। स्क्रीन लॉक, साउंड चेक करा देता हूँ मैं किसका स्क्रीन। काफ़ी अच्छा साउंड है, इतना काफ़ी बहुत तेज़ साउंड हैगा। और इस पे आपको मिल जाता है टॉर्च का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जिसको आप, चलिए मैं इसको पूरा बैक कर देता हूँ पहले, फिर इसकी टॉर्च ऑन। तो आप ऊपर वाला बटन दबाइएगा, अप एंड डाउन जो रहता है आप वो वाला दबाइएगा, तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाता है टॉर्च का। तो ये देख सकते हैं आप, टॉर्च भी काफ़ी तेज़ दी गई हुई है। तो फ्रेंड्स काफ़ी, इससे ज़्यादा आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे। 1500 में काफ़ी बढ़िया फ़ोन दिया हुआ है। और पहले से तो मुझे ये ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। इसकी बटन रबर की दी गई हुई है, तो जो काफ़ी सॉफ्ट चल रही है और अच्छा दिख रहा है। मुझे तो ये वाला मॉडल ज़्यादा बेस्ट लगा पहले वाले मॉडल से।
तो आप देखते रहें हमारा चैनल और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। आपको ऐसी वीडियो लेटेस्ट मिलती रहेंगी और बैटरी बैकअप भी अच्छा रहेगा काफ़ी इसका रिज़ल्ट, क्योंकि 2000 mAh बैटरी दिया हुआ है जो काफ़ी है एक कीपैड मोबाइल के लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।